हेलो फ्रेंड, मैं बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स फोरम से विश्वजीत बोल रहा हूँ। ये जो आप देख रहे हो, ये TPA 3116 वाला जो आईसी होता है क्लास डी, वही आईसी से बना हुआ है। ये स्टीरियो बोर्ड है, ठीक है। इस टोटल इस आईसी ने आउटपुट दे सकता है टोटल 100 वाट, ठीक है। और इसको स्टीरियो बना है, इसलिए ये 50 वाट आउटपुट इधर से निकलेगा, 50 वाट आउटपुट इधर से निकलेगा, ठीक है। तो ये चलता है 24 वोल्ट से, 8 से 24 वोल्ट। लेकिन 8 वोल्ट में 8-12 है, कोई ज़्यादा आउटपुट नहीं मिलता है। तो आप इसको 21 वोल्ट में चलाइए, पूरा आउटपुट मिलेगा। और ये जो बोर्ड है सेम आईसी का है, लेकिन इसका आउटपुट 100 वाट मोनो, एक ही आउटपुट मिलेगा। इसका आउटपुट इधर से मिलेगा, स्पीकर आउट। और ये पावर इन, डीसी इन 8 से 24 वोल्ट, ठीक है। और ये आउटपुट इनपुट है, ऑडियो इनपुट, ये देख सकते हो आप। तो चलिए इसको आईसी को थोड़ा खोल के चेक करते हैं, ये ओरिजिनल है या डुप्लीकेट आईसी हुआ है, लगा हुआ है। इसका पिछले टाइम मुझे कॉपी बोर्ड मिल गया है, ठीक है। तो वही मेरा लॉस हो गया था पिछले बार, ये देख सकते हो। अभी इसका सही आईसी लगा हुआ है। देख सकते हो TPA 3116, ठीक है, ओरिजिनल आईसी है। और इसको आप ना खोल के भी चेक कर सकते हो, क्योंकि ये जो पीछे जंपर हुआ है ना, ये जो थोड़ा सा जंपर है, ये होगा तो ओरिजिनल आईसी का ही होगा, ठीक है। और कॉपी जो पीसी मिला था मुझे पिछले बार, तो इसका ये वाला जंपर नहीं था, ठीक है। तो ये आप देख के खरीदे। और इसका भी आईसी को खोल के दिखा देता हूँ आपको। ये देख लीजिए, इसका भी ठीक ठाक आईसी लगा हुआ है, ओरिजिनली आईसी है। तो चलिए इसको फिर से लगा के साउंड टेस्ट करके आपको दिखाता है। तो फ्रेंड्स, मैंने इसका टेस्टिंग का वायरिंग कर लिया हूँ, आपको दिखा देता हूँ। ये इसका इधर से 26 वोल्ट आउटपुट हो रहा है। आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ आपको। ये अभी डीसी वोल्ट इसका आ रहा है, देख सकते हो 23.78, मतलब 24 वोल्ट ही आ रहा है, ठीक है। 24 वोल्ट 4 एम्पेयर का है एसएमपीएस। तो यह इसका स्टीरियो बोर्ड को मैंने कोई भी स्पीकर के साथ कनेक्ट नहीं किया हूँ। अभी मैंने एक स्पीकर कनेक्ट किया था, मेरा गलती की वजह से उसका कॉइल जल गया पूरा। वो वाला स्पीकर कहाँ गया आपको दिखाता हूँ। ये जो स्पीकर है, इसका पूरा कॉइल जल गया है, क्योंकि मैंने इसका 24 वोल्ट के साथ कनेक्ट कर दिया हूँ। तो मैंने इसका तो पावर ये जो है 24 वोल्ट का लाइन इधर जोड़ दिया था। तो मैंने इधर ही इसका स्पीकर आउटपुट इधर लगा हुआ है, मैंने इधर लगा दिया था, ठीक है। और मुझे पता नहीं चला इससे 24 वोल्ट चला गया है। मैं ब्लूटूथ कनेक्ट कर रहा था उस टाइम, इससे पूरा धुआं निकल गया। तो ये पूरा ख़राब हो गया। इसका आवाज़ आप सुन सकते हो, ठीक है। ये पूरा चला गया। तो फ्रेंड्स, मैं इसका वायरिंग पहले आपको दिखा देता हूँ। ये जो पावर है 24 वोल्ट का इधर आ रहा है, कनेक्टर पे लग रहा है। पीछे से इधर लेके मैं इस बोर्ड
का जो पावर है, जो 24 वोल्ट का जो पावर है वो इधर पॉजिटिव पे पॉजिटिव और नेगेटिव पे नेगेटिव दे दिया हूँ, ठीक है। और इनपुट का जो बात करूँ तो इनपुट का इधर से मिल रहा है लेफ़्ट और राइट स्टीरियो, ठीक है, 2 चैनल आउटपुट मिल रहा है। मैंने इसको इधर एक दे दिया हूँ, लेफ़्ट और राइट को शॉर्ट करके एक इनपुट दे दिया हूँ। और जो दूसरा आउटपुट है ये वाला है आपका आर वाला, राइट का जो सेक्शन है इधर शॉर्ट पे दे दिया हूँ, ठीक है। तो अब देख सकते हो। और ग्राउंड जो है, इसका जो ग्राउंड है एक तो पावर के साथ लग गया, इधर 5 वोल्ट का एक पावर सप्लाई है छोटा सा, और जो ग्राउंड है इधर लग गया इसके ग्राउंड के साथ। सबका ग्राउंड तो कॉमन होगा ना, ग्राउंड हो गया है। और इसका ग्राउंड देने का कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि इधर से ये जो नेगेटिव है इधर ग्राउंड मिल रहा है, इधर ग्राउंड है, नेगेटिव ग्राउंड है ये जो, ठीक है। तो इसका वायरिंग बहुत ही सिंपल है। तो आपको अभी चला के दिखाऊंगा ये वाला स्पीकर से, आप देख सकते हो। और ये 24 वोल्ट का पावर सप्लाई है, डायरेक्ट एसी से ये चल रहा है। ये जो स्विच है इसका, ये ब्लूटूथ का स्विच है, Bluetooth mode. चालू हो गया पूरा। The Bluetooth device is connected successfully. तो एक डीजे गन चला के आपको दिखाऊंगा कितना पंच आता है, आप देख के बताइए। सिर्फ ई बोर्ड से चल रहा है, आप देख सकते हो। इसका जो स्पीकर आउटपुट है सिर्फ इस बोर्ड से लगा हुआ है, ये देख सकते हो आप। ये बहुत पुराना स्पीकर है, मेरे पास पड़ा हुआ था। इसका कॉइल जल गया था, मैंने हाथों से इसका कॉइल बना के लगाया हूँ। ये 2 ओम का करीब कॉइल है, इसलिए इतना अच्छा परफॉर्मेंस मिल रहा है इस बोर्ड से, ठीक है। और भी साउंड है, देख सकते हो कितना अच्छा आउटपुट दे रहा है। Today we mix. Sal Bunise. तो फ्रेंड, मैंने तो 100 वाट से चला के दिखाया हूँ। अभी ये 50 वाट्स को 50 पे भी चला के दिखाऊंगा इस वाले स्पीकर को, ठीक है। तो चलिए इसको कनेक्शन लगाते हैं। तो आप देखिए इसका जो कनेक्शन है, इसका 50 वाट का जो आउटपुट है उधर लगा दिया हूँ। तो अभी चला के दिखाता हूँ आपको। ये ट्रिप कर रहा है, ठीक है, नहीं ले पा रहा, ओवरलोड आ रहा है। इससे ज़्यादा नहीं दे पा रहा हूँ, यही लास्ट है। तो थोड़ा सा कम नहीं, बहुत ज़्यादा फर्क मिल रहा है मेरे को। तो कमी तो होगा ना, सेम ऐसी ये 100 वाट का है, ये 50 करके दोनों है, स्टीरियो है, इसलिए थोड़ा सा पावर कम मिल रहा है। तो फिर से ही चलिए, मैंने इससे सबवूफर चलाऊंगा और इससे 2 ट्यूटर चलाऊंगा, जो फिलिप्स का होता है ना,
ये वाला ट्यूटर आपको दिखा देता हूँ। मैं एक टोटो जो गाड़ी होता है, बैटरी का जो पैसेंजर गाड़ी है उससे लगाऊंगा, तो इसलिए इसको तैयार कर रहा हूँ। इससे ये वाला सबवूफर चलेगा ऐसा, और इससे 2 ट्यूटर चलेगा, ठीक है। और इसके बदले में ये जो कन्वर्टर होता है ना, आपको दिखाता हूँ। ये जो कन्वर्टर मिलता है टोटो पे जो लगा रहता है, 75 वोल्ट से इनपुट होता है, आउटपुट 12 वोल्ट, ठीक है। और ये है इसका आउटपुट एम्पियर, 15 एम्पियर का था। ये कहाँ लिखा है भाई, ये देख सकते हैं जो 15 एम्पियर, ये 15 एम्पियर का था, ठीक है। तो इसका सर्किट है ये वाला सर्किट। मैंने इसका आईसी उठा लिया हूँ, फिर से लगा दूंगा, वो बात नहीं, क्योंकि इसका ये नया कन्वर्टर है, ठीक है। तो इसका जो आउटपुट है 12 वोल्ट है, मैंने इसका 24 वोल्ट बनाऊंगा, 24 या 20 या 21 बनाऊंगा, उससे ये दोनों को चलाऊंगा, ठीक है। तो इसको भी चला के दिखाऊंगा आपको। ये इसका 12 वोल्ट से 24 वोल्ट निकालूंगा, उससे इसको चलाऊंगा, ठीक है। 100 वाट से लगा के आपको 10 इंच सबवूफर को चला के दिखाऊंगा कितना पंच दे रहा है। और 10 इंच जो सबवूफर है, ये वाला सबवूफर, ठीक है, मैंने इसको लगा के आपको दिखाऊंगा कि पंच कितना आ रहा है। तो चलिए, तो फ्रेंड्स मैंने ये 10 इंच जो डबल मैग्नेट का सबवूफर है उसको लगा दिया हूँ, अभी मैं चला के दिखाऊंगा। फुल साउंड है इसका। DJ Side Remix. DJ Side Remix. Sal Bunise. Sal Bunise. तो फ्रेंड्स अब देख लिया इसका कितना पंच आ रहा है, क्या आ रहा है। इससे अच्छा या इससे ये अच्छा, आप देख के बताइए। और अब जब इस बोर्ड को खरीदेंगे या इस बोर्ड को, अब थोड़ा सा ध्यान दे के खरीदना, क्योंकि इसका जो कॉपी बोर्ड है बहुत ज़्यादा मिलता है मार्केट में। और खरीदने के टाइम ये जो जंपर है ना, इधर से इधर तक एक जंपर है, आपको दिखाता हूँ अच्छे से। ये जो बोर्ड है इससे आप देख सकते हो, इधर से इधर एक जंपर है। ये जंपर जिस बोर्ड पे रहेगा वही बोर्ड ओरिजिनली होना ही पड़ेगा, ठीक है। और सिर्फ ओरिजिनल बोर्ड पे ये वाला जंपर रहता है, कॉपी बोर्ड में नहीं मिलता है, क्योंकि उसका डायग्राम अलग है, इसका डायग्राम अलग है। बाहर से तो पूरा एक ही सेम दिखाएगा, ठीक है, लेकिन अंदर का जो चीज़ है ये वाला जंपर ये नहीं रहता है। तो फिर चलिए वीडियो को इधर ही ख़त्म करते हैं। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप सब्सक्राइब करके रख सकते हो, क्योंकि ऐसा वीडियो मिलता रहेगा।